5 ऐसे फैक्ट्स जिन्हें सुनकर आप भी कहोगे वाह मोदी जी वाह वाह। फैक्ट नंबर 1, गूगल मैप पर आप जिस महिला की आवाज सुनते हो उनका नाम करेन जैकबसेन है, जो कि अमेरिका की एक सिंगर और एक वॉइस ओवर आर्टिस्ट है। फैक्ट नंबर 2, इसी से जलन भावना रखना हमारे इम्यून सिस्टम को खराब करता है। फैक्ट नंबर 3, पांडा की तरह दिखने वाली चींटियों की प्रजाति भी होती है जिसका नाम यूस्पिनोलिया मिलिटेरियस है। इन्हें पांडा एंट भी कहते हैं और ये बिल्कुल पांडे की तरह दिखाई देती हैं। फैक्ट नंबर 4, हमारे दिमाग में एक नेगेटिव कमेंट के प्रभाव को भी असर करने के लिए 7 पॉजिटिव कमेंट लगते हैं। तो इस वीडियो पर एक प्यारा सा कमेंट करके आप मेरी हेल्प कर सकते हैं। फैक्ट नंबर 5, बेलारूस नाम के देश में पब्लिक प्लेस में चिल्लाना गैर कानूनी है और हमारे देश में आप खुद देख लीजिए। बेबी मेरे बाबू ने था नहीं था, तू नहीं था, तो मैं भी दिखाऊंगा।